देखें खाल उतार रहा है बकरे की। ये देखें माशाल्लाह कितने मिनटों में ये खाल उतारता है। ये भी देखें आप माशाल्लाह। ये देखें ये देखें माशाल्लाह। इसे लाइक कमेंट शेयर लाजमी कीजिए। माशाल्लाह बहुत फास्ट है ये बच्चा। वाह भाई वाह चाचा। आगे आप इसे बकरे छतरे मंगवाएं ना मंगवाएं, लाइक शेयर कमेंट लाजमी कीजिए। ये देखें खाल उतर रही है बकरे की। ये देखें अब ये अब आ गया सीने पे। खाल इसने उतार ली है। अब ये सीना छुड़ा रहा है इसका बकरे का। ये देखे बहुत फास्ट हो रहा है, बहुत ही फास्ट हो रहा है। ये देखे ज़रा, ये देखे खाल गई। ये देखें पूरा बकरा हमने इनको दिया 33 किलो वज़न हुआ है। 1100 रुपये किलो ज़िंदा तोल के दिया आदिल कसाई ने। ये लें, ये खाल का एंड है। शाबाश। ये लें, ये लें, ये खाल का आदिल कसाई ने एंड कर दिया। ये देखें माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें और ये देखें। अल्लाह हाफ़िज़ करो।